ओ भाई एटीट्यूड, जिस उम्र में ये लोग को छोटा भी देखना चाहिए उस उम्र में ये लोग एटीट्यूड खेल रहे हैं। चलो ये भी ठीक है, लेकिन हाँ तो तब हो जाती है जब इधर जेर खाने को पैसा नहीं है और इनके पास आईफोन है भाई। साला ये दुख का खत्म होता बे। देखो बच्चों, अभी आप लोग के दूध के दांत ढंग से नहीं टूटे हैं और अभी आप लोग ढंग से पैदा नहीं हुए हो। पहले पैदा तो हो जाओ, फिर उसके बाद वीडियो बनाना। बाय द वे, आप लोग के लिए कोई हेट नहीं है, आप लोग लाइफ में बहुत आगे तक जाओ और पढ़ाई करो। बाय द वे गाइस, आप लोग चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।